वेलकम टू प्रॉपर्टी देखो गाइस। आज मैं आपको जो वीडियो दिखा रहा हूँ, ये इस वीडियो में हम अपना कंस्ट्रक्शन दिखा रहे हैं। आप लोग देख सकते हैं, ये हमने 1500 स्क्वायर फीट का घर बनाया है जो कि अंडर कंस्ट्रक्शन में बन रहा है। और देख सकते हैं काफ़ी अच्छी क्वालिटी का कंस्ट्रक्शन हम लोग कराते हैं। प्रॉपर लटक बीम टाई बीम हर एक चीज़ का ध्यान रखते हैं। और अगर हम कॉस्टिंग की बात करते हैं तो अगर अच्छे से अच्छा कॉस्टिंग मतलब अच्छे से अच्छा मकान आप बनवाओगे तो 1700 से 2000 के बीच में जो है कॉस्टिंग आपकी आएगी। बाकी ये मकान का पूरा कंस्ट्रक्शन का वीडियो मैं आपको दिखा दूंगा और दिए गए नंबर पे आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं कंस्ट्रक्शन वर्क के लिए। थैंक यू।